नमस्कार सर। हाँ जी, नमस्कार। सर पहले तो अपना नाम बताइए सर। मेरा नाम प्रदीप सिंह। जी हमारी सर। फर्म है बरनाला डिस्ट्रिक्ट में। और जो किसान वीर हमारे यूट्यूब चैनल पर अभी नए हैं वो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले और पास में आ रही घंटी भी जरूर दबाएं। तो सर हमको ये डिटेल से बताइए कि मिनी हार्वेस्टर किसानों के लिए किस तरह से उपयोगी है, कौन से किसान यूज कर सकते हैं। जैसे बड़े हार्वेस्टर कई किसान ले नहीं सकते, तो उस हिसाब से बताइए सर किस तरह से। आपने बहुत ही अच्छा क्वेश्चन किया है। जी सर। इसलिए हम बता रहे हैं कि छोटे किसानों के लिए, जैसे छोटे छोटे खेत हैं, जी दरख्त जी वगैरह में प्रॉब्लम आती है, ज़्यादा जी पेड़ जी पेड़ वगैरह होते हैं, वहाँ पे ये आसानी में चल सकती है। जी सर। तो इसका अच्छा रिजल्ट है, हमारी सभी जगह पे जा रही है ये हार्वेस्टर। और बोलिए सर। तो सर जैसे ट्रैक्टर हम यूज कर सकते हैं, कितने हाँ जी, एचपी तक कर सकते हैं वो कम बताइए से सर। कम इस पे 55 एचपी ट्रैक्टर हैं जो वो इस जी पे जी लग जाता है। और सीजन खत्म होने के बाद जी इसको ट्रैक्टर और कामों के लिए भी यूज़ कर सकते हो आप। निकाल सकते हैं आराम हाँ जी, से हाँ, निकालने। निकाल सकते हैं। सिर्फ आधा घंटा लगता है इसको ट्रैक्टर निकालने में, जी जी। और कामों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो सर हमको कटर बार के बारे में बताइए कि हाँ किस जी तरह से सर, इसका साइज ये क्या इसका है। कटर बड़ा है, ये 8 फुट का है। जी सर। हाँ, इसमें जो होगर वगैरह लगा हुआ है, ये इससे कटाई करके हाँ आगे हाँ मशीन की तरह चला जाता है। इधर से ऐसे जाएगा। हाँ जी, ऐसे चला जाता है, इसमें चला जी जाता सर। है। जैसे और फर्मों की कंपनियों की ये मिनी हार्वेस्टर है, वो है थ्रेशर की जगह। जी सर। ये वैसी नहीं है, जी जी ये एक हार्वेस्टर की तरह है। जैसे ट्रैक्टर वाली हार्वेस्टर होती है, सेल्फ होती है, उसकी तरह है। इसमें आओ दिखाते हैं आपको क्या क्या चीज़ें लगी हुई है और इसके बेनिफिट्स बताते हैं आपको। ये देखो, ये पूरी मशीन ट्रैक्टर के साथ लगी हुई है, लिंकों में लगी हुई है। जी सर। और ये टॉप लिंक में लगी हुई है, इसमें क्रॉस वगैरह पड़ता है। हाँ हाँ और इसको निकालने के लिए ये स्टैंड वगैरह भी लगाए हुए हैं हमारे। जी सर। इसको स्टैंड को लगाए और ये नीचे रख दिया जाता है, और किल्ली वगैरह निकल जाती है आसानी जी से। सर आसानी इसमें से। कोई भी दिक्कत नहीं आती। इसमें टैंक लगा हुआ है सर, वो दूसरी साइड देखिए। तो सर वो टैंक की कैपेसिटी कितनी है सर। उसकी 4 क्विंटल की है, कम जी से सर। कम 4 और क्विंटल की। धान और गेहूं का अलग अलग होगा। हाँ जी, हाँ सर, इसमें सोयाबीन, मूंग वगैरह और दान, जी जी गेहूं, सभी चीज़ें कटाई कर सकते हैं आप। जी और सर। इसका अच्छा रिजल्ट है, जी सर। सफाई अच्छी है। और प्राइस में भी कम है, जिससे किसान, छोटे ट्रैक्टर है वो किसान यूज कर सकते हैं, हाँ उतना जी, ज़्यादा कॉस्ट हाँ लगाने जी, की ज़रूरत नहीं बिल्कुल। पड़ेगा। हाँ जी, हाँ सर, बिल्कुल। आप इसे डीलर रेट भी हम देते हैं, अच्छी काम जी दामों सर। में देते हैं। और डायरेक्टर, हमसे डायरेक्ट भी बात कर सकते हैं किसान। जी सर। तो हम आपको अच्छे रेट में देंगे, जी जितने सर। में आप बोलोगे हम उतने में भी दे देंगे आपको। जी सर। बाकी कंपनी वाले सपोर्ट के लिए तो रहेगी ही हाँ जी, रहेगी। हाँ, बिल्कुल रहेगी। बाकी सर और ये टेक्निकल डिटेल और बताइए सर, हाँ जी, ये किस तरह से है ये ये। वाला बॉक्स फूसा बनाने के लिए है। जी सर। जैसा भी आपको फूसा वगैरह चाहिए, जैसे ब्रिक, कुछ हाँ स्टेटों हाँ में ब्रिक फूसा मांगते हैं, किसी में ज़्यादा मोटा मांगते हैं। जी सर। वैसा हम, हमारी तरफ से आपको सर्विस मिलेगी। जी और सर। सर्विस वगैरह इसमें टूल बॉक्स सभी चीज़ें मिलती है, इस बॉक्स में आ जाती है। इसमें हाइड्रोलिक पंप लगा हुआ है, जी ये सर। अपने आप ओपन हो जाता है और फूसा नीचे निकल जाता है। जी और सर। इसके बाद ये अपने आप ही इकट्ठा हो जाता है। हाँ जी। तो सर हमको इसका प्राइस बताइए, एक्चुअल प्राइस, जैसे किसान डायरेक्ट कांटेक्ट कर हाँ सकते जी, हैं, ट्रैक्टर हो वो किसान के लिए क्या रेट पड़ेगा ये बताइए वो सर। हम आपको 5 से 5.5 लाख तक दे सकते हैं। वो ट्रैक्टर पे डिपेंड करता है, जी सर। ये कौन सी कंपनी का ट्रैक्टर है, इसमें ये सही है या नहीं सही है, वो ट्रैक्टर पे डिपेंड करता है सभी जी सर। चीज़। बाकी आपका डिटेल पाने सर एग्रो हाँ जी, बठिंडा रोड हाँ जी, नेसर बरनाला। एग्रोटेक जी सर। बठिंडा रोड पे स्थित है जी, डिस्ट्रिक्ट बरनाला पड़ती है। आपको मोबाइल नंबर दिखा देता हूँ मैं, विजिटिंग कार्ड में आप देख सकते हो। जी सर, मोबाइल नंबर यहाँ से आप नोट कर लीजिए किसान हाँ जी, वीरों, ये देखिए हमारा जिससे आप विजिटिंग डायरेक्ट कार्ड है और कांटेक्ट मोबाइल कर नंबर सकते चाहिए। हैं। ये बाकी इसमें ऑर्डर पैप लगा हुआ है सर, जी सर। इससे इसे नीचे ट्राली लग जाती है और आप देख सकते हैं। जी सर। तो बस किसान वीरों, वीडियो देखने के लिए आपका प्रेम पूर्वक धन्यवाद।